जब आप अपनी गर्दन मोड़ते हैं, तो यह आपके जोड़ों को हिलाने के लिए मजबूर करता है। इसे थ्री डायमेंशनल से देखते हैं उसे पहले, बेटा, जो महादेव को दिल से मानते हैं, वह वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में हर हर महादेव लिखो। जिससे कभी-कभी तरल पदार्थ में छोटे हवा के बुलबुले फट सकते हैं, जिससे पॉपिंग ध्वनि उत्पन्न होती है। लेकिन अगर आप अपनी गर्दन को बहुत जोर से मोड़ते हैं, तो आप रक्त वाहिका की परत को फाड़ सकते हैं। दुर्लभ मामलों में यह फटने से रक्त का थक्का बन सकता है, जो फिर आपके मस्तिष्क तक जा सकता है। वहां पहुंचने पर थक्का रक्त प्रवाह को अवरुद्ध कर सकता है और स्ट्रोक का कारण बन सकता है।